कस्टमर आया मेरे पास और दोस्तों इसमें देखते हैं सात हजार रुपये का खर्चा कौन सा लगता है सीखो ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट्टू सर से हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल बिट्टू फोन में दोस्तों आज हम बात करेंगे वन प्लस सेवन टी के बारे में कुछ के ये इस मोबाइल में जो प्रॉब्लम आ रही है ना आ रही है नो सर्विस की इसमें सिम दोनों लगी हुई हैं मैं दिखा देता हूँ आपको इसमें सिम दो दो सिम इसमें कस्टमर ने डाल रखी है कस्टमर का सैटा मेरे पास आया है ठीक होने के लिए दो सिम इसमें लगी हुई हैं अब इनको अगर मैं लगा देता हूँ देखो अभी नौ सिम आ रहा है ना और ये सिम मैंने इंसर्ट करी इसकी अब इसमें नेटवर्क नहीं आ रहा नो सर्विस no लिख के आ रहा है दोस्तों इस प्रॉब्लम को लेके कस्टमर ये गया सर्विस सेंटर और सर्विस सेंटर में इसको बताया सात हज़ार रुपये का खर्चा सात हज़ार रुपये का इसमें क्या डलेगा उन्होंने बोले नीचे का मदरबोर्ड ही चेंज होगा इसका सर बड़ी प्यार से समझाया उसने वहाँ पर कराया नहीं उसने कहा भैया वापस दे दो जैसा है पैक करके वापस दे दो मैं करा लूँगा एक दो दिन में आके वहाँ से किसी तरह ये बच के निकल आया कस्टमर आया मेरे पास और तो दोस्तों इसमें देखते हैं सात हज़ार रुपये का खर्चा कौन सा लगता है सर्विस आ रहा है इसमें एक मिनट ये नो सर्विस लिख के आ रहा है यहाँ पे और सिम इसकी कोई भी नहीं चल रही है है ना दोनों सिम क्रॉस का निशान आ रहा है तो सिम ये रीड नहीं कर रहा है ये प्रॉब्लम है इसकी और दोस्तों देखो मेरी एक आदत है आप भी अगर शॉप पर काम करते हैं ना दोस्तों तो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले कस्टमर से ना पता कर लीजिए कि उसके साथ क्या हादसा हुआ था जिसकी वजह से प्रॉब्लम आई है पानी में गिरा था या फिर हाथ से गिरा था या फिर वो कोई सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहा था ये चीज़ें आप सबसे पहले पता कीजिए कस्टमर से फिर उसके अकॉर्डिंग हम काम करेंगे दोस्तों चीज़ें सीखने की होती है दोस्तों ये चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आप है ना कस्टमर से पता कर लीजिए एक आइडिया मिल जाता है देखो कस्टमर है ना सारे कस्टमर तो सच बोलते नहीं ये तो देखो सबको पता है कुछ कस्टमर होते हैं छुपाते भी हैं वो सोचते हैं कि अगर मैंने बता दिया पानी में गिरा तो वो कुछ ज़्यादा खर्चा मांग लेगा या ज़्यादा मोबाइल को फिर ज़्यादा पैसे बता देंगे खोल खाल के तो कस्टमर को भी एक वहम होता है हर किसी को किसी ना किसी चीज़ का दोस्तों वहम होता है हर कोई कुछ ना कुछ छुपाता ही है तो आपको अगर कस्टमर लॉयल तरीके से अगर बता देता है ना उससे रियल में पूछ लो कि भैया मुझे सच बता दो कि ये गिरा ये गिरा है या क्या हुआ है तो मैं आपकी हेल्प कुछ अच्छे तरीके से कर दूंगा इससे क्या होता है ना कस्टमर का एक ट्रस्ट भी बन जाता है कस्टमर से आप अगर प्यार से बात करेंगे तो कस्टमर बता भी देता है ठीक है दोस्तों अब ये कस्टमर ने मुझे बता दिया मैंने उसे बताया भाई सर्विस सेंटर तो ठीक है गया था सर्विस सेंटर आप गए हो तो उसने बताया मतलब क्या खर्चा बताया उन्होंने कह रहे वो सात हज़ार रुपये भैया मांगे हैं और उन्होंने कहा इसका मदरबोर्ड चेंज होगा मग अब वो चीज़ हमें पता है दोस्तों कि आप सर्विस सेंटर चाहे किसी भी काम के लिए चले जाओ कुछ भी आपकी प्रॉब्लम छोटी मोटी प्रॉब्लम भी हो वो सीधा ये बोलते हैं भाई मदरबोर्ड चेंज होगा आपका वो तो उसके पैसे मांगेंगे बस क्योंकि उनके अच्छे अच्छे ए चल रहे हैं भाई उसका खर्चा कौन देगा वो खर्चा कस्टमर ही तो देगा तो उनका काम तो बस यही है कि सबसे सबसे पहले सबको यही बोल देते हैं भाई मदरवुड चेंज होगा इसमें इतना खर्चा इतना खर्चा अब मैं देखता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ अगर ये प्रॉब्लम सोल्व इजी तरीके से हो गई ना तो मैं ये वीडियो अपलोड कर दूँगा आपके लिए आपको भी कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों काम पसंद आता है मेरा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसे लाइक भी कर सकते हैं ये लीजिए दोस्तों इसके सिम को वैसे इसकी सिम वन प्लस सेवन टी में सिम निकालने की ज़रूरत पड़ती नहीं है वैसे ही खोल दूँगा इसको मैं अब एक मिनट दोस्तों वो चेक कर चुके हैं आज ही ये कस्टमर लेके आया है वैसे इसने कहीं और किसी और शॉप पे दिखाया नहीं है ये तो इसने बता दिया है पर इसने लॉयल तरीके से मैंने इसको पाँच दस मिनट जब इससे पूछा ना कि भाई सच बता तो दो सच बताओगे तो भैया मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ अच्छे तरीके से दोस्तों इसका ये नीचे का जो ये रिंगर डब्बी है ना दोस्तों ये खोल लीजिए इसकी पेस्ट डाल के चिपका रखिए वीडियो को अपलोड जब भी करूँगा जब ये वीडियो पूरी बन जाएगी अब दोस्तों इसमें देखो प्रॉब्लम बताता हूँ मैं क्या है इसकी जो सिम लगी हुई है ना दोस्तों देखो नीचे लगी है सिम है ना वन प्लस सेवनटी में सिम की ट्रेन नीचे लगी होती है आप देख सकते हैं ये रही ना अब इस सिम ट्रे को मैं निकाल के दिखा देता हूँ आपको अब इसके अंदर जो सिम का जैक लगा हुआ है ना दोस्तों तो वो इसमें लगा हुआ है इसके चार्जिंग बोर्ड में है हाँ ना चार्जिंग बोर्ड अब इसका ये पत्ता निकला हुआ है दोस्तों और यही कहानी एम आई सेवन ने जो मैं बता रहा हूँ एक वीडियो मैंने बनाई थी वो उसमें भी मैंने यही बताई थी कि आप सर्विस सेंटर जाओगे ना वो कभी भी ईमानदारी से काम नहीं करने वाला भाई ये कसम खा के बैठे हुए होते हैं कि इनको पैसा चाहिए चाहिए कोई भी पता नहीं इन्हें कौन समझाता है ऐसी बातें हालांकि अगर सर्विस वगैरह कुछ बोल लेते ना तरीके से कि भाई सर्विस होगी पाँच सौ रुपये लगेंगे तो बंदा दे भी दे पाँच सौ हज़ार रुपये सात हज़ार रुपये कह रहे पूरा बॉडी चेंज होगा अब देखो दोस्तों इसका पत्ता निकला हुआ है ये मदरबोर्ड से अटैच होता है पत्ता इसका ठीक है दोस्तों अब ये पत्ता इसका निकला हुआ है ऊपर का तो हमें खोलने की जरूरत नहीं है दोस्तों ऊपर का तो देखो सील है अभी तक अभी तक सील लगी हुई है इसमें ऊपर का हमें खोलने की कोई जरूरत भी नहीं है अब देखो दोस्तों इसको ऐसे ही करके दिखाऊंगा मैं अब दोस्तों आपके सामने जादू होने वाला है एक अभी देखो अभी दिखाता हूँ इस पत्ते को गिरने से ना दोस्तों ये पत्ते निकल जाते हैं कभी सेंसर का निकल जाएगा कभी डिस्प्ले का निकल जाएगा डिस्प्ले का ऊपर लगता है ना इधर ये कभी यहाँ से निकल जाएगा उसकी वजह से कभी कभी चार्जिंग स्लो भी होने लगती है चार्जिंग पत् चार्जिंग का जो सब बोर्ड का जो पत्ता होता नहीं ये वाला अगर ये ऊपर से निकल जाता तो उसकी वजह से स्लो चार्जिंग भी होती हल्का हल्का टच होता रहता है तो चार्जिंग शो करता है और फिर बढ़ती नहीं है चार्जिंग वो सारी ये चीज़ें हम सारे दिन देखते रहते हैं दोस्तों अब दोस्तों इसको मैं बताता हूँ देखो ये पत्ता हमारा ठीक है इतना लूज भी नहीं है ठीक लगा है कोई दिक्कत नहीं हमने लगा दिया ये कटक सी आवाज आएगी दोस्तों लगाते वक्त अब इसको हम चला के देख लेते हैं अगर ये चल जाता है ना दोस्तों तभी इस वीडियो को अपलोड करूँगा मैं नहीं तो वीडियो अपलोड ही नहीं करूँगा ये लो अब मैंने ये लगा दिया अब दोस्तों चेक करते हैं इसका ये क्या है ये, ये निकल निकला नहीं वैसे ये ऐसे ही होता है दोस्तों चिपका हुआ नहीं होता है वी जो है ना इसमें एंटीना होता है दोस्तों इसको लगाते हैं दोस्तों लेते हैं एक बार रिंगर डब भी हमारी ठीक लगी है कोई दिक्कत नहीं एक बार इसको रीस्टार्ट कर लेता हूँ पर इस कस्टमर का मैं पासवर्ड लेना भूल गया हूँ देखो दोस्तों आप नेटवर्क आ रहे हैं सॉरी दोस्तों मैं पासवर्ड लेना भूल गया था कस्टमर का क्योंकि पासवर्ड का मुझे ज़रूरत नहीं थी मेरे आपने और भी वीडियो देखेंगे मैंने बताया आपको भी कि मैं कस्टमर का पासवर्ड जो है कमी लेता हूँ छोटी छोटी जो प्रॉब्लम्स होती है ना दोस्तों ये आप खुद से ठीक कर सकते हो और अगर आप शॉप पर हैं तो दोस्तों ईमानदारी से कस्टमर को बता दीजिए तो फिर वो आपका कस्टमर आपका कभी टूटेगा नहीं हमेशा आप पर ट्रस्ट करेगा हमेशा भरोसा करेगा दोस्तों अब ये सौ रुपये में करके दे दूँगा उसको मैं आप कभी कभी मोबाइल गिरे ना तो सबसे पहले आप यही चीज़ चेक कीजिए कोई भी है ना पत्ता रिमूव हो जाता है आजकल जितने फ़ोन फोल्डर आ रहे हैं ना ये सारे इन, डिस्प्ले वगैरह के या चार्जिंग कनेक्टर के इनके ये पत्ते ये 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 हट जाते हैं अपनी जगह से अब ये हट जाएगा तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा उसके बाद डिस्प्ले आनी बंद हो जाएगी जैसे प्लग में से तार नहीं कोई छूट जाता है तो फिर उसके वजह से पंखा बंद हो जाता है या फिर कोई लाइट वगैरह प्रॉब्लम फ्लक्चुएट करने लगती है ये वही चीज़ इसके अंदर है और दोस्तों तो, बाय जय हिंद जय जै भारत